गेमर्स के लिए। गेम तो आप खेलते ही होंगे, गेमिंग आपको पसंद ही है। नहीं। पकड़ मेरे को जानता नहीं। तो घर में अगर आपके पीसी है तो कॉस्मिक बाइट का ये 10 कीलेस मैकेनिकल कीबोर्ड है, जिसकी एमआरपी 2599 रुपीज है, बट डील प्राइस में ये आपको 2099 रुपीज में मिल जाएगा। इस मैकेनिकल कीबोर्ड की खासियत है कि इसमें पर की आरजीबी है, टीकेएल फॉर्मेट ऑफिस सपोर्ट है, राइटिंग कस्टमाइजेशन है। आरजीबी कीबोर्ड लिया है, माउस भी लेना पड़ेगा रे बाबा। ओके, कॉस्मिक बाइट का ही एक आरजीबी माउस है, काफी कूल है। इसकी एमआरपी 3649 रुपीज है, इसकी डील प्राइस 2099 रुपीज है।